दोस्तों मैं जा रहा हूँ कहीं घूमने, अभी नहीं पता कहाँ जा रहा हूँ। अभी बुलेट स्टार्ट होगी और देखो कहाँ जाती है। अब हम मिलते हैं आपको थोड़ी देर में रोड पर। दोस्तों हमने पेट्रोल लगाया, हमारी बुलेट चली गई 1756 और अब देखते हैं कितनी चलेगी घर पहुँचने तक और जहाँ हम जा रहे हैं वहाँ तक। दोस्तों हम खड़े हैं पेट्रोल पंप पे और हमने अपनी बुलेट करा ली है फुल और देखते हैं हम अब कहाँ जाते हैं। अभी आप देख रहे होंगे ये इलाका पेट्रोल पंप दिखा दो जरा ये वीडियो में। मेरे साथ मेरा दोस्त आया है लक्की और वो वीडियो बना रहा है और ये रहा लक्की। ये लक्की मेरे साथ 10 दिन से मेरे साथ ही घूम रहा है और गणेश जी भी पूरे टाइम मेरे साथ था और अभी परमानेंट मेरे साथ है। दोस्तों बना रही है ट्रक और ये धूल उड़ा रहा है पूरी आंखों में। क्यों ना गड्ढे में सड़क है, सड़क में गड्ढे नहीं आ रहा है। मजा आ रहा है, सामने से देखिए आप क्या रोशनी हो रही है। दोस्तों हम थक गए हैं बुलेट चला के, तो हमने कहा रेस्ट ले लें थोड़ा सा, तो हम रुक गए हैं साइड में और देखते हैं, आराम करते हैं थोड़ा सा। चालू है दोस्तों, आप भी देख रहे हैं बढ़िया सा नज़ारा और देखिए क्या ग्रीनरी है और क्या ये देखिए पानी पानी मज़ा आ गया। डैम बना हुआ है, ये गाय देखिए और ये देखिए क्या सामने बाढ़ क्या व्यू है, आ गया। दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अपनी लोकेशन पे और आप देख रहे हैं ये ब्यूटीफुल नज़ारा और ये सनसेट हो रहा है और ये आ गए हम अपनी जगह पे, डेस्टिनेशन बन बैठा और ये व्यू देख रहे हैं आप सामने, पानी पानी, मज़ा आ रहा है, बिल्कुल नज़ारे का मज़ा लीजिए। और यहाँ पे आप आ सकते हैं, ये आगरा से 120 किलोमीटर दूर है और ये मेरा दोस्त आया है मेरे साथ लक्की, ये यहाँ मज़ा का मज़ा ले रहा है और ये शर्मा रहा है, ये बिना पूछे अपने घर से आ गया है। और ये हमारी धन्नो हमारे साथ घूमती रहती है, कहीं भी ये मज़े कराती है हमें, जहाँ मन होता है वहाँ उठा के चल देती है हमें लेके। लक्की घर पे आज पड़ेगी डांट।